दोस्तों आप लोग काफ़ी दिन से मुझे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि दीदी प्लीज़ कुंजल क्रिया का वीडियो लाओ। तो गाइस आज मैं फिर से कुंजल क्रिया की वीडियो लेकर आपके पास आई हूँ। तो गाइस आज की वीडियो में मैं कुंजल क्रिया कैसे करती हूँ, मतलब कुंजल क्रिया के स्टार्टिंग से एंड तक दोस्तों मैं आपको पूरी डिटेल्स आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। तो चलिए आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज की सुंदर सुबह में आप सबको स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पे। तो गाइस मैं जस्ट अभी नींद से उठी हूँ यार। अभी मुझे ब्रश करना है। तो गाइस मेरा ब्रश करना हो गया है, तो अभी मैं एक गिलास पानी पीऊंगी। तो गाइस मैंने पानी पी लिया है। अभी मैं टॉयलेट जाऊंगी। तो टॉयलेट जाने से पहले मैं सोच रही हूँ मैं चावल और दाल को अच्छे से धोकर पानी में भिगो के रख दूंगी, तो इससे मेरा खिचड़ी बहुत जल्द बॉयल हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने पहले भी आपको कहा है जिस दिन कुंजल क्रिया करना है उस दिन खिचड़ी खाना है। तो मेरा दोस्तों आज मूंग दाल ख़त्म हो गया, तो इसलिए मैं मसूर दाल से खिचड़ी बना रही हूँ। दाल थोड़ा ज़्यादा लिया है, तो अभी मैं धोकर मैं पानी में भिगो के रख दूँगी। तो अच्छे से धोना है दाल चावल को, एकदम बहुत अच्छे से हमें रगड़ रगड़ के धोना चाहिए। तो मैंने साफ़ पानी लिया है, इस पानी में मैं दाल चावल को थोड़ा सा मैं भिगो के रख दूँगी। थोड़ा नहीं, काफ़ी समय तक ये रहेंगे क्योंकि मुझे पानी बनाना है, फिर कुंजल क्रिया करना है, फिर उसके बाद ही तो मुझे बनाना है। मैंने दाल और चावल को कम से कम 10 मिनट के लिए मैंने भिगो के रख दिया है और अभी मैं टॉयलेट जा रही हूँ। अभी नहाकर आ गई हूँ, फ्रेश होकर आ गई हूँ। तो मैं अभी पानी गरम कर लूँगी कुंजल क्रिया का, और दोस्तों मैं खिचड़ी भी मैं बना लूँगी। तो मैं अभी पानी गरम करने के लिए पानी बिठा दूँगी। तो कुंजल क्रिया करने के लिए तो हमें पानी चाहिए। ये साफ़ पानी है, ड्रिंकिंग वाटर है। तो इस गमले को मैं पूरा एक गमला देखिए मैंने पानी ले लिया है। इस पानी को अभी मैं गुनगुना गर्म पानी बनाऊंगी। तो मैं पानी पर नमक ऐड कर रही हूँ। तो नमक और पानी को हमें अच्छे से मिक्स करना है। देखिए पानी गर्म हो गया है, तो मैं पानी को ढक कर रख दूंगी। तो अभी मैं खिचड़ी बिठा दे रही हूँ। तो मैं अभी खिचड़ी दाल और चावल को मैं कुकर में डाल रही हूँ। नमक, हल्दी पाउडर। अभी मैं कुकर का ढक्कन लगा रही हूँ। तो गाइस देखिए खिचड़ी एकदम रेडी है, देखिए कितना अच्छे से बॉयल हुआ है। तो दोस्तों आप टेस्ट के लिए थोड़ा तेल से आप थोड़ा तड़का लगा सकते हैं या थोड़ा सा आप जीरा भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने कुछ भी नहीं दिया है। गाइस अभी मैं पानी पीना शुरू करूँगी, फिर उसके बाद मैं वॉमिट करूँगी। तो देखिए पानी बैठ के ऐसे बैठ के पीना है, और जब पानी पीना ख़त्म हो जाए तुरंत खड़े हो जाना है, और लेफ्ट हैंड की पाम को पेट में रखना है, और राइट हैंड की मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर को मुंह में डालकर ऐसे करने से वॉमिट करेंगे। तो मैं आपको दिखा रही हूँ प्रोसेस। जब मैं शुरू करूँगी तब मैं आपको शायद मैं बोल नहीं सकूँगी, इसलिए अभी मैं बोल रही हूँ। तो चलिए मैं अभी पानी पीना शुरू करती हूँ। मेरा घर एकदम रास्ते के पास है, तो इसलिए आउटर नॉइज़ बहुत डिस्टर्ब कर रहा है, तो इसलिए मैं थोड़ा म्यूट कर रही हूँ। मैंने पहले अपनी कुंजल क्रिया वीडियो में 6 ग्लास पानी पीकर किया था, 7 ग्लास पानी पीकर मैंने किया था। बट दोस्तों इसका मतलब ये नहीं आपको बहुत ज़्यादा पानी पीना है। आप इस प्रक्रिया में 4 ग्लास पानी पीकर कर सकते हैं, या 3 ग्लास पानी पीकर भी आप कुंजल क्रिया कर सकते हैं। इस प्रक्रिया में पानी एक साथ पीना है, तो इसलिए मैं कुछ नहीं बोल रही हूँ।
नहीं पी सकते, हमें वॉमिट करेगा। बस हो गया, अब नहीं होगा वॉमिट। कुंजल क्रिया करने के बाद डीप रिलैक्सेशन बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए मैं डीप रिलैक्सेशन करूँगी। तो आपको इस तरह से एक योगा मैट पर आपको लेट जाना है, पूरे शरीर को एकदम रिलैक्स कर देना है। दोनों पैर पर आपको गैप रहना पड़ेगा, दोनों हाथ एक दूसरे से बहुत दूर रहेंगे। तो अभी हम डीप रिलैक्सेशन शुरू करेंगे। मेरे दोनों पैर रिलैक्स हो गए हैं, पैरों की उंगलियां रिलैक्स हो गए हैं, मेरे एंकल जॉइंट्स रिलैक्स हो गए हैं, मेरे कप मसल्स, मेरी नीज, मेरी थाइस एकदम रिलैक्स हो गए हैं, मेरा बेली रिलैक्स हो गया है, मेरा चेस्ट रिलैक्स हो गया है, मेरे शोल्डर्स रिलैक्स हो गए हैं, मेरे दोनों हाथों की उंगलियां रिलैक्स हो गए हैं, मेरी एल्बोज रिलैक्स हो गए हैं, मेरा पूरा सर रिलैक्स हो गया है, मेरी हेयर्स रिलैक्स हो गए हैं, मेरी फोरहेड रिलैक्स हो गए हैं, मेरी दोनों आईज रिलैक्स हो गए हैं, मेरी लिप्स रिलैक्स हो गए हैं, मेरी सभी टिप्स रिलैक्स हो गए हैं, मेरी दोनों कान रिलैक्स हो गए हैं, मेरी नेक रिलैक्स हो गए हैं, मेरा पूरा शरीर एकदम रिलैक्स हो गया है। मैंने अपना पूरा शरीर छोड़ दिया है। ये शरीर मेरा नहीं है, मेरा तो सिर्फ सांस ही है। इसलिए मुझे लंबी गहरी सांस लेना है और धीरे धीरे छोड़ देना है। तो इस तरह से दोस्तों कम से कम हमें हाफ एन आवर रिलैक्सेशन करना है। तो देखिए मेरा खिचड़ी भी एकदम रेडी हो गया है। तो गाइस देखिए मैं अपनी किचन पर आ गई हूँ और देखिए मेरी खिचड़ी भी एकदम रेडी है। तो अभी मैं इसे एंजॉय करी हूँ, बहुत मज़ा लग रहा है दोस्तों। तो आज की दोस्तों मेरी कुंजल क्रिया की ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए। और इस क्रिया की जितनी आपको जानकारी चाहिए वो आप मेरे चैनल पर विजिट कीजिए। वहाँ पर आपको हेल्दी टिप्स विद कुंजल क्रिया के हेल्दी टिप्स कह के आपको वीडियो मिलेंगे। प्लीज़ आप लोग मेरी चैनल विजिट कीजिए और प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियोस देखिए। और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मुलाकात हुई आपसे और एक नया फ्रेश वीडियो या ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।